الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک ہم سب کا تنہا معبود برحق میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں انسانیت کی اس دنیا کے اندر فلاح و بہبود ہے اور آخرت میں کامیابی اور کامرانی کی ضمانت ہے درود و سلام ہو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے ہمارا اور آپ کا نبی و رسول ہمارا اور آپ کا رہنما و رہبر ہمارے اور آپ کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے آسمانی ہدایت لانے والے آخری نبی بنا کر اس دنیا کے اندر بھیجا جنہوں نے ہم اور آپ کو اس دنیا کے ہر مسئلے کی حقیقت اور اس دنیا میں لوگوں کے معاملات کی بنیاد اور اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے نزدیکی اور قربت اور اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے آخرت کمانے کا سلیقہ اور اس دنیا میں رہتے ہوئے یہاں اور وہاں دونوں جگہ کامیاب اور کامران ہونے کا طریقہ سکھلایا بتلایا ہے۔ حاضرین جمعہ، اسلامی شریعت اگر آپ اور میں جس پر ایمان رکھتے ہیں اس کا مطالعہ کریں اور تھوڑی دیر کے لیے ہم اور آپ بیٹھ کر اس کی حقیقت پر غور کریں تو یہ اسلام بنیادی طور پر وحدت کا قائل ہے۔
वहदत यानी लोग एकजुट रहें, लोग मिलजुल कर रहें, इंसान इंसान का भाई बनकर रहे। इस्लामी शरीयत हम और आपको ये बताती है कि देखो इस्लाम आया ही इसलिए है कि सारी इंसानियत का भला करे। इस इस्लाम की हर तालीम में पूरी इंसानियत की भलाई की जमानत है। आप और मैं अगर कुरान और सुन्नत की तालीमात का जायजा लें तो इस्लाम सबसे पहली बुनियाद ये देता है कि इंसानों को मुवहिद होना चाहिए, एक अल्लाह ताला की बंदगी करने वाला होना चाहिए। इबादतों का महवर और मरकज सिर्फ अल्लाह तबारक व ताला को सारे इंसान माने। या अय्युहन्नास उबुदू रब्बकुम, ऐ लोगों तुम अपने उस रब की इबादत करो जिसने पैदा किया तुमको और तुम्हारे बाद वाले लोगों को या तुमसे पहले वाले लोगों को। सबसे पहली बुनियाद इस्लाम यह सिखाता है कि देखो तुम्हारा रब एक है, तुम्हारा माबूद एक है, सारी इबादतों का मरकज एक हो जाना चाहिए। और जब सारी इबादतों का मरकज एक हो जाएगा तो आपकी अपनी जिंदगी का मकसद भी खुद ब खुद एक हो जाएगा। आप और मैं या इस कौम की, इस दुनिया के अंदर जीने वाले अलग अलग इलाकों की कौमें, अलग अलग इलाकों में जीने वाले तहजीबों के हामिल लोग सब के सब अपनी जगह पे अगर एक अल्लाह वाहिद की इबादत करने वाले हो जाएंगे तो सबसे पहली बुनियाद इंसानों की वहदत की, लोगों में यकसुई की, लोगों में इत्तेहाद की, लोगों में एक जहती की, लोगों में एक दूसरे के साथ जुड़े रहने की, लोगों को आपस में एक दूसरे से बांध कर रखने की सबसे पहली बुनियाद इस समाज में कायम हो जाएगी। और उसके बाद अल्लाह ने कहा, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने खातमुन नबीयीन बनाया, खातमुल मुरसलीन बनाया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम इंसानों की तरफ नबी और रसूल बनाकर भेजा। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जबानी कहलवाया, या अय्युहन्नास इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीआ, अल्लाह के नबी आप कह दीजिए कि ऐ लोगो मैं तुम सबका रसूल हूं। जब लोग तौहीद के बाद इस बुनियाद पर अगर मुत्तफिक हो जाते हैं कि अल्लाह के रसूल सबके रसूल हैं और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह पैगाम सारी इंसानियत के लिए पैगाम है, तो फिर यहीं से ये बात तय हो जाती है कि फिर रहनुमा और रहबर की हैसियत से, मुक्तदा की हैसियत से, उसवा की हैसियत से, नमूने की हैसियत से, और एक मरकजियत जो दुनिया में इंसानों को इंसान की शक्ल में चाहिए उस मरकज की हैसियत से नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शख्सियत भी लोगों के अंदर लोगों की वहदत की बुनियाद फराहम करती है। जो रसूल के हो जाते हैं वह आपस में एक दूसरे के हो जाते हैं, जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आते हैं वह सब के सब मिलकर एक हो जाते हैं। यह दूसरी बुनियादी इस्लाम की तालीम है। आप कुरान अगर पढ़कर देखें, कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने साफ तौर पर कहा हुदल लिन्नास, ये किताब सारे लोगों की हिदायत की जिम्मेदारी लेती है। ये किताब सारी इंसानियत की हिदायत की जिम्मेदारी लेती है कि सारे इंसानों को सही रास्ता क्या है ये बताना, ये सिखलाना, ये लोगों को समझाना। इस किताब के अंदर अल्लाह ताला ने वो गहराई, वो गिराई, वो वसअत, वो बारीकियां, वो नजाकतें और इतना कमाल इस किताब के अंदर अल्लाह ताला ने रखा है कि इसके उसूल, इसकी बातें, इसके जाबिते, इसके कानून सारे लोगों के अंदर इंसाफ कायम करके सबको एक जगह पे ले आएंगे। और फिर न सिर्फ ये बुनियादें, दुनिया के अंदर इख्तिलाफ की जो जो बुनियादें हो सकती हैं, लोग रंगो नस्ल की बुनियाद पर इख्तिलाफ करते हैं, मजहब की बुनियाद पर इख्तिलाफ करते हैं, खानदान कबीले की बुनियाद पर इख्तिलाफ करते हैं, समाज की ऊंच नीच की बुनियाद पर इख्तिलाफ करते हैं। इस्लामी शरीयत ने यह बात जरूर बताई कि इस दुनिया के अंदर रहते हुए ये ऊंच नीच का फर्क या कुछ इंसानी बुनियादों के फर्क अपनी जगह कायम रहेंगे, लेकिन अल्लाह ताला की नजर में सब बंदे अल्लाह ताला के बराबर हैं, इल्ला ही कि कोई ईमान के बाब में सबसे आगे निकल जाए। कोई गरीब घराने में पैदा होकर मुत्तकी होकर अल्लाह का सबसे मुकर्रब बंदा हो सकता है, कोई नबी के घर में पैदा होकर भी ईमान ना लाए वो अल्लाह ताला का दुश्मन ही रह सकता है। यहां
علاقائیت کی کوئی بات نہیں، کسی قسم کے خاص رنگ و نسل کے کوئی فرق کی بات نہیں، یہاں لوگوں کے درمیان کسی قسم کے اختلاف کی بات نہیں ہے. یہ اسلامی شریعت کی وہ بنیادی خصوصیات ہیں جن کو آج سب سے پہلے ہم مسلمانوں کو یاد کر کے سمجھنا چاہیے. بھائیو، یہ بات میں نے آج آپ کے سامنے خطبہ جمعہ کے آغاز میں کیوں رکھی؟ نئے حالات میں، چاہے ملک کے اندر ہو ملک کے باہر ہو، لوگ اس کی تو بات کر رہے ہیں کہ لوگوں کو ایک دوسرے کا ہمدرد بن کر جینا چاہیے، ایک دوسرے کا خیرخواہ بن کر جینا چاہیے. اور اس کے لیے جو بنیادیں لوگ فراہم کر رہے ہیں، تجربہ بتا رہا ہے کہ لوگ بظاہر ایک ہو کر بھی ان کے دل ایک نہیں ہو پا رہے ہیں. لوگ بظاہر ایک ملک میں رہتے ہیں لیکن ایک ملک کے باشندوں کی طرح آپس میں نہیں رہتے ہیں. لوگ بظاہر ایک ہی قوم سے تعلق رکھتے ہیں لیکن آپس میں ایک دوسرے کے نہیں ہیں. اور یہ غیر تو غیر کی بات اسلامی شریعت بتاتی ہے، خود مسلمانوں کا یہ معاملہ ہے کہ یہ بظاہر ایک اللہ کے بندے ہیں، ایک نبی کے امتی ہیں، بظاہر ایک قرآن کے ماننے والے ہیں، ان کی نمازیں ایک جیسی بظاہر نظر آئیں گے لیکن یہ آپس میں ایک نہیں ہیں. ایسی صورت میں ساری انسانیت کے اتقام نے جو پیغام ہم اور آپ کو دینا چاہیے، ساری دنیا والوں کو جو پیغام مجھ کو اور آپ کو دینا چاہیے، وہ پیغام یہ ہے کہ دیکھو اصل اتفاق یہ ہے کہ ہم دلوں سے ایک دوسرے کو قبول کریں. اور دل سے قبول کرنے کے لیے بنیادوں کا صحیح ہونا ضروری ہے. بنیادوں کے صحیح ہوئے بغیر بظاہر ہم ایک دوسرے کو قبول کرتے ہیں لیکن ہر چند دن بعد کوئی نہ کوئی بات ہمارے درمیان دراڑیں پیدا کر سکتی ہے. اسی لیے بھائیو، آج اس پوری انسانیت کے سامنے ہم اور آپ کو اتحاد کا اگر سبق سکھانا ہے تو ہم اور آپ کو مسلمانوں کے اندر بھی اور مسلمانوں سے باہر انسانی برادری کے درمیان بھی اس بنیادی پیغام کو بڑے واضح انداز میں پہنچانا پڑے گا. توحید سمجھانی پڑے گی، رسالت کے باب میں یکتائی، اللہ نے اللہ کے رسول کو آخری نبی اور اکیلا رسول بنا کر بھیجا، قرآن کو کتاب ہدایت بنایا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے لائی ہوئی اس شریعت پر چلنے والوں کو ایک امت کہا ہے. ان حقیقتوں کو زندہ کرنے کی ضرورت ہے. اور ان حقیقتوں کو زندہ کرنے کے معاملے میں ظاہری نعرے نہیں کہ سب کے عقیدے غلط ہوں پھر بھی سب اپنے ہیں، کوئی اپنے عقیدے پہ، کوئی اپنے عقیدے پہ. آپس میں لوگ مل جاتے ہیں لیکن ان کے دل آپس میں نہیں ملتے. آدمی آدمی سے ملتا ہے، دل مگر کم کسی سے ملتا ہے. ایسے کسی معاملے کی نہیں، سچے دل سے ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر سنجیدگی کے ساتھ حالات کا جائزہ لے کر ہم اور آپ کو ایک جٹ ہو کر اس انسانیت کی فلاح اور بہبود کے لیے کام کرنے کی ضرورت ہے. یہ پیغام ہم اور آپ کو دینا چاہیے. بھائیو، آج میں نے یہ تمہید آپ کے سامنے کیوں شروع کی؟ اس لیے میں نے شروع کی کہ پچھلے خطبات میں میں نے آپ کے سامنے اسلامی اخوت اور بھائی چارے کے تقاضوں کے حوالے سے بہت ساری باتیں رکھی. ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، اس حقیقت کو بیان کرنے کے ساتھ بھائی کو بھائی ماننے کا، ایک مسلمان کو اپنا بھائی تسلیم کرنے کا تقاضا کیا ہے، اس حوالے سے میں نے آپ کے سامنے بہت ساری باتیں رکھی تھیں. حالات کچھ ایسے ہیں کہ آج اس بات کی ضرورت محسوس ہوئی کہ اسی موضوع کی کچھ اہم بنیادیں آپ کے سامنے پھر سے دہرائی جائیں یا آپ کے سامنے کچھ اہم باتوں کو رکھا جائے تاکہ اس موضوع کی جو بنیادیں ہیں وہ آپ کے سامنے واضح ہو سکیں. دیکھیں، اسلامی شریعت سارے انسانوں کو اس بات کی دعوت دیتی ہے کہ ایک اللہ کی عبادت کرو، ایک رسول کے امتی بنو، اور ایک قرآن کو، ایک سنت کو، قرآن و سنت کو اپنی زندگی کا اصول اور ضابطہ مانو. زندگی کا ایک مقصد متعین کرو کہ آخرت میں ہمیں اللہ کے سامنے سرخرو ہونا ہے، کامیاب ہونا ہے، اور اس دنیا کے اندر ایک دوسرے کے خیر خواہ بن کر جیو. اسلام کی یہ تعلیم اصل میں پوری انسانیت کو ہے. اسلام کوئی ایسا مذہب نہیں جیسے کرسچینٹی ہے، وہ عیسائیوں کا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہتے تھے میں بنی اسرائیل کے بھیڑوں کے لیے، یعنی بنی اسرائیل کی عوام کا رسول بنا کر بھیجا گیا. آج مختلف مذاہب ہیں جو اپنے مذہب کو اپنے ملک کی شناخت بنا کر بات کرنا چاہتے ہیں. آج دنیا کے مختلف علاقے میں لوگ ہیں. اسلام یہ کہتا ہے یہ واحد ایسا دین ہے جو ساری دنیا کے سامنے یہ پیغام دیتا ہے کہ تم سب بھائی بھائی ہو اگر ان بنیادوں پر اپنے آپ کو متفق کر لو، تم اپنے آپ کو ان بنیادوں پہ لے آؤ،
دل سے تم ایک ہو جاؤ گے اور پھر تمہارے درمیان اختلاف کی ہزار بنیادیں دفن ہو جائیں گی، اس دنیا کو امن و سکون کا گہوارہ خود بخود بنتے دیکھو گے۔ اگر دیکھنا چاہتے ہو تو زمانے جاہلیت کو دیکھو، مکہ کو دیکھو، جزیرہ عرب کو دیکھو، کیا حالت تھی ان لوگوں کی۔ آج تو لوگ ذرا جن بنیادوں پہ لڑ رہے ہیں وہ بنیادیں ذرا بڑی ہیں، مکہ کے ظالم اس قدر زیادہ گمراہ تھے کہ اگر گھوڑ دوڑ کا مقابلہ ہوتا، ایک مرتبہ گھوڑ دوڑ کا مقابلہ ہوا، ایک آدمی کا گھوڑا آگے نکلنے لگا تو دوسرے نے بجائے اس کے کہ اپنے گھوڑے کو بھگا کر آگے لے جاتا، سامنے والے کے گھوڑے کو اس نے نقصان پہنچا کر جیت حاصل کرنے کی کوشش کی۔ محض اتنی بات کے لیے جو لڑائی شروع ہوئی، دو قبیلے 40 سال تک مسلسل لڑتے رہے، خون خرابہ ہوتا رہا۔ ایسے بکھرے ہوئے معاشرہ جن کے پاس عقیدے کے نام پہ اختلاف تھا، جن کے پاس اخلاق کے نام پر پامال تھے وہ، جن کے پاس لڑائی کی بنیادیں بہت تھی، ملنے کی بنیادیں ہو کر بھی بے اثر تھیں، ایسے ماحول کو اسلام نے کیا کیا؟ نبی علیہ السلام نے 23 سال کی مدت میں سارے انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے ایک لڑی میں پرو دیا۔ اللہ نے فرمایا وَذْكُرُوا اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ، تم یاد کرو اس وقت کو جب تم سب کے سب دشمن تھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے دلوں کو آپس میں جوڑ دیا، فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ اِخْوَانًا، اللہ کی اس نعمت کا یہ کرشمہ تھا، اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کا کمال تھا کہ تم سب آپس میں بھائی بھائی بن گئے۔ پھر کیا عرب، کیا عجم، کیا امیر، کیا فقیر، کیا عزت دار آدمی یا کیا ہم کم حیثیت آدمی، کیا غلام، کیا آقا، کیا پڑھا لکھا، کیا ان پڑھ، کیا نبی اور نبی کے امتی۔ نبی بھی اپنے صحابہ سے کہتا تھا کہ میں تمہارا بھائی ہوں، میں تمہارا بھائی ہوں، تم میرے بھائی ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غلاموں کے بارے میں یہ ہدایت دی، کہا اخوانکم خوالکم، یہ تمہارے اپنے بھائی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے اپنوں کو تمہارے ہاتھ کے نیچے ذمہ تحت بنا دیا ہے، اس لیے فمن کان اخوہ تحت یدی، اب تمہارے ماتحت کوئی ہے وہ اپنا بھائی ہے، خیال کر رکھو کہ معاملہ کرو تو بھائی سمجھ کر ہی معاملہ کرو۔ بھائیو، اسلامی شریعت کا یہ پیغام پوری انسانیت کو، ساری انسانیت کو اس کا یہ پیغام ہے کہ ہم اور آپ سارے انسانوں کو بھائی بھائی بنانے کے مشن کو، اس پیغام کو دنیا تک پہنچانے کی کوشش کرے۔ لیکن اگر کچھ لوگ اس پیغام کو قبول کرنا نہیں چاہتے، اگر کچھ لوگ اس پیغام کو اپنانا نہیں چاہتے، وہ اس بھائی بھائی بن کر معاشرہ بننے والا یہ جو معاشرہ، اس کا حصہ بننا نہیں چاہتے، اسلام کہتا ہے لا اکراہ فی الدین، اسلام کی نظر میں کبھی کسی پہ زبردستی کر کے ایمان قبول کروانا، اسے اسلام قبول کروانا، اسلام کا یہ ضابطہ نہیں۔ لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی، ہمارے پاس ضابطہ یہ ہے، ہم داعی ہیں، ہم ڈنڈے کے زور پہ کسی کو بدلنے کی بات نہیں کرتے، ہم مبلغ ہیں، ہم سچائی کے علمبردار ہیں، سچائی کے پیغام بر ہیں، پیغام پہنچانے والے ہیں، لیکن کبھی کسی انسان کو طاقت کے بل پر نہ ماضی میں کیا نہ مستقبل میں کریں گے، نہ حال میں ایسے کسی ضابطے کے ہم قائل ہیں۔ اسلام کہتا ہے لا اکراہ فی الدین، کوئی آپ کی بات قبول نہیں کر رہا ہے تو آپ اس پہ زور زبردستی نہ کرو۔ اور اسلام یہ بھی کہتا ہے جب تک وہ لوگ تم پر ظلم نہ کریں، جب تک وہ لوگ جو تمہاری باتوں کو قبول نہیں کر رہے ہیں، اس سچائی اس ہدایت کو قبول نہیں کر رہے ہیں اور تمہارے خلاف سازشیں نہیں کرتے، تمہیں تکلیف نہیں دیتے، تمہارے خلاف لڑتے نہیں ہیں، اسلام نے کہا کہ تم ان کے خلاف لڑو بھی نہیں اور کوشش کرو ان کے ساتھ جہاں تک ہو سکے حسن سلوک کرو۔ لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين، اللہ تبارک و تعالی ان لوگوں کے ساتھ جنہوں نے تمہارے سے لڑائی نہیں کی اور تمہیں تمہارے گھروں سے نہیں نکالا، ایسے لوگوں کے ساتھ ان تبروہم، ان کے ساتھ حسن سلوک کرو، وتقسطوا الیہم، انصاف کے ساتھ ان کا معاملہ کرو۔ اس سے اللہ تعالی ہمیں منع نہیں کرتا، اللہ تعالی تو ایسے انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، ایسے لوگوں سے محبت کرتا ہے۔ اسلام نے یہ دنیا والوں کے بارے میں سبق دیا اور ساتھ میں یہ بات بھی سکھائی کہ لوگوں دیکھو، سامنے والا آدمی اگر قبول نہیں کر رہا ہے، یہ دنیا امتحان ہے، اسے چھوٹ دی گئی ہے، اور اگر وہ آپ کے ساتھ کچھ برا نہیں کر رہا ہے، اچھے سے اچھا معاملہ اور برتاؤ اس کے ساتھ کرو، لیکن اس کے ساتھ یہ بھی تمہاری ذمہ داری ہے کہ جو اس سچائی کو
अल्लाह ताला की तौहीद को, नबी अलैहिस्सलाम की रिसालत में यकताई को, कुरान और सुन्नत की अकेली हिदायत को अगर कोई अपना लेता है, वो तुम्हारा अपना भाई है, वो तुम्हारा अपना भाई है, वो तुम्हारा अपना भाई है। इस हकीकत को तुम्हें अच्छी तरीके से याद रखना चाहिए। हम अब किसी आदमी को अपना भाई समझें, इस्लाम कहता है जिसने कलिमे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का इकरार किया, इस्लाम कबूल किया, वो हमारा भाई है। और हमारे भाई होने के तकाजे हैं कि हम अपने भाई के साथ रहे, अपने भाई के हमदर्द रहे, उनके साथ खड़े रहे, उनका गम अपना गम, उनकी तकलीफ हमारी तकलीफ, उनकी परेशानी हमारी परेशानी है, इसको कबूल करें। इस्लामी उखुवत का यह मतलब नहीं कि सामने वालों पर किसी किस्म का जुल्म किया जाए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम और आपको सिखाया, जमाने जाहिलियत में लोग कहते थे उनसुर अखा का वालिमन और मजलूमा, तुम अपने भाई की मदद करो चाहे वो जालिम हो के मजलूम हो, जालिम हो तो भी अपने भाई का सपोर्ट करो, मजलूम हो तब भी अपने भाई का सपोर्ट करो। ये जाहिलियत का नारा था। सही और गलत की बुनियाद पर बात नहीं होती थी, देखा यह जाता था कि आपका भाई कौन है, वो गलत भी है तो आपको अपने भाई के साथ ही खड़े होना चाहिए, यह जाहिलियत में लोग कहा करते थे। एक मरतबा नबी अलैहिस्सलाम ने यही बात सहाबा से कह दी, कहा उनसुर अखा का वालिमन और मजलूमा, तुम अपने भाई की मदद करो, मुसलमान भाई की, चाहे वो मजलूम हो के जालिम हो। सहाबा को ताज्जुब हुआ, वो नबी के शागिर्द थे, उन्होंने अदल इंसाफ का सबक पढ़ा था, वो जानते थे कि इस्लाम किसी पर भी जुल्म करने की बात नहीं करता, इस्लाम उन पर भी जुल्म की बात नहीं करता जो इस्लाम कबूल ना करे, उन पर भी डंडा इस्तेमाल करने की बात नहीं करता। ये नबी अलैहिस्सलाम का जुमला कि अपने भाई का साथ दो चाहे वो जालिम हो के मजलूम हो, ये अजीब था। सहाबा ने अल्लाह के नबी से पूछ लिया, अल्लाह के नबी अंसुरुहु मजलूमा, वो मजलूम होगा तो मैं मदद करूंगा, कैफा अंसुरुहु जालिमा, मैं कैसे उस पर उसकी मदद करूं जब वो खुद जालिम हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तमनाउहु मिन अज़्ज़ुल्म, जमाने जाहिलियत की बातें खत्म हुई, अब ऐलान वही रहा तब भी हकीकत बदल जाएगी, तुम अपने भाई की मदद करो, अगर वो जालिम है जुल्म करने से उसे रोको, यही तुम्हारे भाई की मदद है, जुल्म करने से उसे रोको यही तुम्हारे भाई की मदद है, और अगर वो मजलूम है तो मजलूम तो मदद का मोहताज है, उसके साथ खड़े रहो। भाइयों आज के दौर में इस वक्त इस मुल्क के अंदर जो कुछ हो रहा है या मुल्क के बाज इलाकों के अंदर जो कुछ हो रहा है माजी में भी हुआ है, और अल्लाह ना करे हालात बताते हैं हो सकता है मुस्तकबिल में भी ऐसा कुछ हो, तो यह हकीकत हमें याद रखना चाहिए कि इस्लामी उखुवत का तकाजा है कि मुसलमान मुसलमान को बेयारो मददगार नहीं छोड़ सकता, मुसलमान मुसलमान का भाई है, उसकी तकलीफ को अपनी तकलीफ समझेगा और अपनी जिम्मेदारी को निभाएगा। लेकिन इस जिम्मेदारी को निभाने का मतलब किसी दूसरे के साथ जुल्म, किसी दूसरे की हक तलफी, किसी दूसरे के साथ किसी किस्म का नुकसान, इस्लाम की यह तालीम नहीं है। भाइयों इसकी रोशनी में यह मेरी और आपकी जिम्मेदारी बनती है कि इस वक्त मुल्क के अंदर या मुल्क के बाहर कहीं भी किसी भी मुसलमान के साथ ना हक जुल्म होता हो तो एक भाई की हैसियत से, और अगर आपका मुसलमान भाई नहीं कोई गैर है किसी और मजहब का किसी और दीन का मानने वाला, उस पर भी अगर नाहक जुल्म हो रहा है, इस्लामी शरीयत कहती है कि आपको अपना साथ मजलूम के साथ रखना चाहिए। सुभान अल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात साफ तौर पर बयान फरमाए कि जमाने जाहिलियत में हिल्फुल फजूल के नाम पर मक्का वालों ने अजनबी लोगों की हिफाजत के लिए एक अंजुमन बनाई थी, अगर मेरे अपने दौर में भी ऐसा कोई मौका हुआ तो मैं ऐसे लोगों के साथ खड़ा होऊंगा और इंसानियत की हिफाजत की बात करूंगा। आज इस पैगाम को उठाने की जरूरत है। भाइयों मैं जो बात कह रहा हूं मीडिया से जुड़े हुए व्हाट्सएप फेसबुक अखबार वगैरह या टीवी चैनल अखबारी चैनल जो भी हैं इन पर नजर रखने वालों को मालूम है कि इस वक्त मुल्क के एक इलाके में मुसलमानों के खून का जो तमाशा हो रहा है सब आपकी नजरों में है। हम बहुत उसूल पसंद लोग हैं और उसूल की रोशनी में हमारा अपना मामला यह है कि न तो हम गैर कानूनी तौर पर किसी कानून को अपने हाथ में लेने की दावत देते हैं और न ही कानून के नाम पर जुल्म हो तो हम खामोशी के साथ नजरअंदाज करते हैं। इस्लाम क्या कहता है? इस्लाम आपको यह कहता है कि आप इस जुल्म से अपने मामले को देखें कि आप क्या स्टैंड ले सकते हैं,
क्या स्टैंड ले सकते हैं। कानून को अपने हाथ में लेना इस्लामी शरीयत की नजर में अच्छी चीज नहीं, इसकी दावत नहीं देते। लेकिन जिन लोगों की पहुंच है, जिन लोगों की आवाज पहुंच सकती है, उनको यह आवाज उन लोगों तक, उन जिम्मेदारों तक पहुंचानी पड़ेगी जिनके जिम्मे यहां के हर शहरी के खून की हिफाजत है, जिनके जिम्मे यहां के शहरी के हर जानो माल की हिफाजत है। जो जिम्मेदार हैं उन तक इस बात को पहुंचाना चाहिए, और इस बात को पहुंचाने के सिलसिले में नफा और नुकसान के पैमाने से ऊपर उठने की जरूरत है। भाइयों, आज असल मसला यह है कि जिन पे तकलीफ आई वो तो झेल रहे हैं, लेकिन जिन पे तकलीफें नहीं आई वो खामोश तमाशाई बने बैठे हैं। खून खराबा है। जो तस्वीरें आ रही हैं या जो वीडियोज आ रहे हैं, आप ये बात याद रखें, अक्सर ऐसे मौकों पर फेक वीडियोज आ जाती हैं, फेक तस्वीरें आ जाती हैं, आप उसमें मोहताज जरूर रहें, लेकिन जो हकीकी तस्वीरें मोतबर जराए से आ रहे हैं, मोतबर अखबारी चैनल्स खुद कहीं कहीं से ला रहे हैं, उन खबरों पर नजर अगर आप रखें तो सूरत हाल यह बताती है कि एक इंसान का खून अगर जा रहा है तो इस इंसानियत का खून बह रहा है। इस्लाम कहता है मन कतल नफ्सन बिगैरी नफ्सिन औ फसादिन फिल अर्ध फकअन्नमा कतल अन्नास जमीअ। नहक एक इंसान का खून बहता है, पूरी इंसानियत का मसला, यह पूरी इंसानियत का मसला है। इस मसले पर हम और आपको गौर करना चाहिए। सबसे पहली बात, जिन लोगों की पहुंच ऐसे जिम्मेदारों तक है, उन जिम्मेदारों तक अपनी बात पहुंचाने की फिक्र करें। और दूसरे नंबर पर यह बात याद रखें, यह पैगाम अच्छे अंदाज में लोगों के साथ जाना चाहिए कि हम सही और गलत की बुनियाद पर लोगों का साथ देते हैं। कौम की बुनियाद पर गलत को सही और कौम की बुनियाद पर सही को गलत कहना यह इस्लाम की नजर में गलत है। किसी और मुल्क में गलत हुआ हम उसको गलत मानते हैं, इस मुल्क में अगर गलत हो रहा है हम भी गलत मानते हैं, और आपसे भी कहते हैं कि एकजुट होकर इस गलत को गलत कहने का हौसला पैदा करो। और अगर इस मुल्क में यह नहीं हुआ, इस मुल्क में यह नहीं हुआ तो अल्लाह जाने, इंसान अगर हैवान बन गए, इंसान अगर जानवर बन गए, बस्तियां जंगल बन जाएंगी, फिर इंसानियत की हिफाजत करने के लिए कोई इदारा अपनी ताकत इस्तेमाल करके भी इसको काबू में नहीं ला सकेगा। हम नहीं चाहते, हम नहीं चाहते कि इस मुल्क के अंदर ऐसी कोई सूरत हाल पैदा हो, तो फिर हमें इस मामले में अपने जिम्मेदारों के साथ बात करनी चाहिए। भाइयों, आप में से जिन अहबाब की जहां जहां बात पहुंच सकती है अपनी बात पहुंचाने की कोशिश करें। और दूसरी बात याद रखें कि हमारी और आपकी यह भी जिम्मेदारी बनती है कि हम कम से कम दुआ किया करें। सुभान अल्लाह, हम बड़े अजीब लोग हैं, अपने भाइयों की हमदर्दी में या किसी गैर मुस्लिम ही के सही इंसानों की हमदर्दी में हम एक घंटे तक गुफ्तगू कर सकते हैं, एक घंटे तक तबसरे कर सकते हैं, व्हाट्सएप फेसबुक पर कमेंट्स कर सकते हैं, लेकिन हाथ उठाकर रब्बे दुल जलाल की बारगाह में हम दुआ नहीं कर सकते। इससे ज्यादा हमारी नादानी क्या हो सकती है? याद रखो भाइयों, दुनिया में हमारी जानो माल, हमारी इज्जत आवरू, हमारे और आपके दुनिया के सारे मफादात बजाहिर इंसानों के इख्तियार में, उनकी पहुंच में नजर आते हैं, लेकिन अल्लाह की मर्जी के बगैर कोई हमारा और आपका बाल भी बाका नहीं कर सकता, हमारा और आपका जरा बराबर नुकसान नहीं कर सकता, हमारा और आपका जरा बराबर नहीं बिगाड़ सकता, अगर अल्लाह ताला की मर्जी ना हो। और अल्लाह ताला की मर्जी के, अल्लाह ताला की छूट के साथ ये हो रहा है तो हमें क्या करना चाहिए? हमें सबसे पहले इस मसले पे गौर करना चाहिए कि हम अल्लाह ताला की तरफ लौट कर आए। यहां दो बातें याद रखें, एक बात तो ये कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने ये बात साफ तौर पे बयान की है कि हमें जो भी मुसीबत आती है, मा असाबा मिन मुसीबतिन इल्ला बि इज़्निल्लाह, जो भी मुसीबत पहुंचती है वो अल्लाह के हुक्म और उसकी इजाजत ही से पहुंचती है। और अल्लाह ने यह भी बयान फरमाया फबिमा कसबत अईदीकुम, जो भी तुम्हें मुसीबत पहुंचती है ये तुम्हारे अपने हाथों की कमाई होती है, ये तुम्हारे अपने अमाल की सजा होती है, ये तुम्हारे अपने करतूतों का नतीजा होती है, ये तुम्हारे अपने साबिका मवाकिफ हैं, साबिका तुम्हारी अपनी हरकतें हैं जिनका असर आज नजर आ रहा है। अगर यही हकीकत है और यही हकीकत है तो करना क्या चाहिए? करना यह चाहिए कि सबसे पहले अल्लाह की तरफ लौट कर आए, अल्लाह की तरफ लौट कर आए। आज हम कौम मिल्लत के नाम पे सारी मंसूबियां मंसूबाबंदियां करते हैं, लेकिन सच्ची तौबा, अल्लाह के सामने इस्तिगफार, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाना, अल्लाह ताला के सामने अपना दामन फैलाना, इसकी फिक्र हमारे और आपकी जिंदगी में कम नजर आती है। मेरे भाइयों,
अल्लाह ने कुरान मजीद के अंदर यह साफ तौर पर यह बात बयान कर दी, जो एराज करता है, अल्लाह से एराज करता है, बेरुखी बरतता है, रुख अपनी तरफ से तय करता है, अल्लाह को भी कोई गरज नहीं कि अल्लाह ताला आपकी हिफाजत करे, आपके मामलात का जिम्मेदार हो। एक जगह अल्लाह ने कहा फइन्ना लहू मईशतन दंका, जो अर्रहमान के जिक्र से एराज करेगा उसकी जिंदगी तंगियों भरी, मुश्किलात भरी जिंदगी अल्लाह ताला बनाएगा। अल्लाह ने यह भी कहा नुवल्ली ही मा तवल्ला, लोग रुख बदलकर अपना रुख चलना चाहेंगे, अल्लाह ने कहा हम उसी रुख पर चला देते हैं जिस रुख पे वो चलना चाहते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर और नबी अलैहिस्सलाम ने अहादीस के अंदर बार बार यह बात बयान फरमाई कि हम अपनी दुनिया सुधारना चाहते हैं तो हम और आपको अपनी आखिरत सुधारने की फिक्र करनी चाहिए। सलफ़े सालिहीन में से बाज़ ने बड़ी प्यारी बात कही, कहा तुम अपने और रब के दरमियान के मामला दुरुस्त कर लो, रब तुम्हारे और बंदों के दरमियान के मामला खुद ब खुद दुरुस्त कर देगा। हम अपना मामला अपने रब के साथ कैसा है ये देखें, अल्लाह के सामने इस्तिग़फ़ार करें, तौबा करें, सच्ची तौहीद को अपनाए, नबी अलैहिस्सलाम का रिश्ता इत्तिबा का रिश्ता बनाए, मोहब्बत के महज दावे से आगे बढ़कर इत्तिबा का रिश्ता बनाए, इस मामले पर मेहनत करें, अल्लाह ताला से ताल्लुक जोड़ने की कोशिश करें, यह सबसे पहली बुनियाद है। और उसके साथ साथ इस्लाम यह बताता है कि जब सारे फैसले दुनिया के और दुनिया वालों के भी अल्लाह की मर्जी के बगैर आगे नहीं बढ़ सकते तो फिर क्यों ना उसी से पा मांगा जाए जो लोगों के दिलों को बदलने वाला है, लोगों के अंदर नफा और नुकसान के फैसले करने वाला है, लोगों के अंदर बनाने और बिगाड़ने के मामला तय करने वाला, उस रब्बे जुल जलाल के सामने क्यों ना गिड़गिड़ाए। मेरे भाइयों आज तो यह सूरत हाल है कि मजलूम की आवाज सुनी नहीं जा रही है, ऐसी सूरत में आपको मुझको क्या करना पड़ेगा, रब के सामने गिड़गिड़ाना पड़ेगा। अल्लाह ने कहा मजलूम की आवाज मीडिया तक नहीं पहुंचती होगी, लेकिन अल्लाह ने कहा इत्तकी दावत अल मजलूम फइन्नहु लैस बैनहु व बैन अल्लाह हिजाब, कि मजलूम की बददुआ से बचो कि जब वो दुआ करता है, जब वो किसी के हक में बददुआ या अपने हक में दुआ करता है तो अल्लाह के और उसके दरमियान कोई हिजाब कोई रुकावट नहीं होती। दुआ करो अपने लिए अपने भाइयों के लिए कसरत से दुआ करने का एहतमाम करो। सुभान अल्लाह, हज्जाज इब्ने यूसुफ तारीख इस्लाम का एक जालिम गवर्नर था, एक जालिम गवर्नर था, वो खूब लोगों पर जुल्म किया करता था। हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के सामने कुछ लोगों ने यह बात रखी कि हसन ए इमाम आप क्या कहते हैं, हम तंग आ गए इस आदमी के जुल्म से, टकरा जाएं, इसको उखाड़ फेंकें। हजरत हसन बसरी ने बड़े पते की बात कही, उन्होंने कहा कि देखो ऐसे जालिम जब मुसल्लत होते हैं तो ये अल्लाह ताला की तरफ से सजा होती है, और जब कोई चीज अल्लाह की सजा के तौर पर मुसल्लत होना तो आदमी को करना क्या चाहिए, आदमी को सजा से लड़ना नहीं है, अल्लाह तबारक व ताला के पास तौबा व इस्तिगफार करना चाहिए, माफी मांगो अल्लाह ताला के पास ताकि इस जालिम को अल्लाह ताला यहां से हटाए। भाइयों इस्लाम आपको यह पैगाम देता है कि आप हुदूद के अंदर इख्तियार जहां तक आपका है वहां तक आप अपनी मजलूमियत के हवाले से कोशिश करें, जिद्दोजहद करें, लेकिन आप अगर यह समझ बैठे कि आपकी कोशिशों से मसला हल हो जाएगा, आपकी जिद्दोजहद से मसला हल हो जाएगा, ये आपकी मेरी खाम ख्याली है। हल अगर होगा तो ऐसे होगा कि एक तरफ दुनिया के सबब इख्तियार करो, जो जो इम्कान दुनिया के अंदर मिलते हैं, जो शरीयत की नजर में जायज हो, जो कानून के दायरे में आते हो, इस्लामी शरीयत कहती है कि उनको अपनाना चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ हमें सबसे पहले अल्लाह तबारक व ताला के पास लौट कर उसके सामने अपना दामन फैलाने की कोशिश करनी चाहिए। मेरे भाइयों मुझे आज आपके सामने इस्लामी उखुवत के हवाले से बहुत सारी बातें रखनी थी, लेकिन हालात का तकाजा यह था कि आपके सामने यह बुनियादी बात रखी जाए कि इस्लाम हम और आपको यह सिखाता है कि सारी दुनिया को भाईचारे का पैगाम दो, सारी इंसानियत को भाईचारे का पैगाम दो। यहां कोई तबकाती निजाम नहीं कि किसी की जात ऊंची किसी की जात नीची, यहां कोई बहुत बड़ा ताकतवर है तो कमजोर पर जुल्म नहीं कर सकता। इस्लाम सबको भाई भाई बनकर रहने की तालीम देता है। यह पैगाम दुनिया के सामने पहुंचाओ, ऐसे मुश्किल वक्त में यह पैगाम हो सकता है लोगों को ज्यादा समझ में आए, इसे पहुंचाने की कोशिश करो। और अगर कोई इस रिश्ते से जुड़ना नहीं चाहता, वो आपका भाई बनना नहीं चाहता, तो जो आपका भाई है
उसके साथ कम से कम खड़े रहो, उसके मुआविन और मददगार बनो, और उसकी मदद जो आपसे यहां से हो सकती है आप उसकी मदद करने की कोशिश करो। याद रखो इस्लामी शरीयत हम और आपको यह कहती है कि हम अपने भाई की मदद करेंगे, लेकिन भाई की मदद के नाम पर मासूमों पे कभी जुल्म नहीं करेंगे, किसी के खिलाफ किसी किस्म की ज्यादती नहीं करेंगे। मैं ये बात बताना चाहूंगा कि दुनिया वालों ने यह सबक सीखा हुआ है कि कोई एक मजहब वाला किसी मुल्क में तकलीफ दे, उस मजहब के लोगों को दूसरे मुल्क में तकलीफ दे। इस्लाम यह कहता है, साफ लफ्जों में कहें, इस मुल्क का अगर गैर मुस्लिम मुसलमान को सताता है किसी एक बस्ती में, इस्लाम इसकी इजाजत नहीं देता कि आप मुसलमान होकर अपने पड़ोस के किसी गैर मुस्लिम को सताएं। इस्लाम आपको इसकी इजाजत नहीं देता, लेकिन इस्लाम यह जरूर कहता है कि आप उस गैर मुस्लिम के सामने यह मुद्दा रखें कि देखो अगर इसी तरह लड़ाई होती रही, किसी और जगह के मसले को लाकर यहां आग लगाई जाती रही, तो नतीजे में कल हम तुमको भी लड़ना पड़ेगा। यह नौबत आने से पहले मिलजुल कर इन हालात को संभालने की हमें कोशिश करनी चाहिए। यह पैगाम हर जगह हम अपने पड़ोसियों को, वो किसी भी मुल्क किसी भी मजहब से ताल्लुक रखते हो, यह पैगाम देने की जरूरत है कि इस मुल्क में अमन अमान कायम रहने के लिए जरूरी है कि हम और आप इस किस्म के जब जुल्म हो, इस किस्म की ज्यादती हो, तो हम आपस में एक दूसरे के साथ खड़े रहें, और कम से कम दर्जा यह है कि एक मुसलमान मुसलमान की मदद की फिक्र करे। आप कोशिश करें जो कानून के दायरे में, जो शरीयत इस्लामिया के जाबितों के दायरे में आती है, ऐसी हर कोशिश को अपनाने की कोशिश करें। मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म करते हुए अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला मुझे आप सभी हजरात और ख्वातीन को इन बातों को समझने की तौफीक अता फरमाए, मुसलमान को मुसलमान का भाई बनकर रहने की तौफीक अता फरमाए, सारे इंसानों तक इस भाईचारे के पैगाम को, लब की वहदानियत का, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की यकताई का, कुरान और सुन्नत के इस मनहज का, इस तरीके का पैगाम पूरे इंसानों तक पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला सारे इंसानों को हिदायत अता फरमाए, सब लोगों को अल्लाह ताला हिदायत नसीब फरमाए, और अगर कोई जुल्म करता है, जालिम है, अल्लाह ताला उनके जुल्म से, शर से मुसलमानों के जान और माल, उनकी इज्जत और आवरू की हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला जालिम को अपनी गिरफ्त में ले ले। अल्लाह तबारक व तआला मजलूमों को अपने हालात सुधारने की तौफीक अता फरमाए, अपने रब की तरफ लौटने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हम और आपको इस पूरी इंसानियत के लिए अमन सलामती का, खैर काही का, भलाई का, सबकी तरक्की का, सबके हुकूक की जमानत का, और सबके दुनिया और आखिरत की भलाई का पैगाम लेकर चलने वाला बनकर दुनिया में जीने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआवाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।